स्माइल नमस्ते दोस्तों। आज मैं आप लोग को बताऊंगी कि अगर बच्चे को सर्दी खांसी हो, टॉन्सिल का प्रॉब्लम हो, छोटे बच्चे 6 मंथ के बाद वाले बच्चे को, तो आप ऐसा कौन सा दवा, पतंजलि का कौन सा सिरप पिलाएं जिससे उन्हें सर्दी खांसी या टॉन्सिल में उनको आराम हो जाए और बच्चे ठीक हो जाएं। तो इसके लिए आपका पतंजलि का एक सिरप आता है जो बहुत फेमस सिरप है। इसे स्वासासारी परवाही बोलते हैं इस सिरप को। ये सिरप आपको जब बच्चे बीमार हो, जिस समय बच्चे को सर्दी खांसी हो और उनको ये टॉन्सिल उनका बढ़ा हुआ हो, तो उस समय आप छोटे बच्चे हैं, अगर 6 महीने के बाद वाले बच्चे हैं तो आप उन्हें हाफ टी स्पून आप इसका डोज दे सकते हैं स्वासासारी परवाही का। और अगर बच्चे साल भर के ऊपर के हों तो उन्हें आप 5 ml डोज दे सकते हैं। और अगर बच्चे आपके 5 ईयर्स के एबव हो तो आप 10 ml भी बच्चे को 10 ml भी दे सकते हैं, 10 ml। और अगर 10 ईयर्स के बाद वाले बच्चे हो तो 15 ml तक इसको आप दे सकते हैं, या बड़े लोग भी इसको 10 से 20 ml या 15 ml के बीच तक ले सकते हैं। लेकिन लेने का है इसको आप हर 3 या 4 घंटे पे आप दिन भर में, पूरे दिन में 3 टाइम्स आप बच्चे को पिलाइए। और एक बात, हाँ दोस्तों, जैसे ही मौसम चेंज करे, ऐसा नहीं बच्चा बहुत सर्दी खांसी से मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो आप इसको स्टार्ट कीजिए, तब भी ये फ़ायदा बहुत करता है। लेकिन अगर जैसे ही मौसम आपको लगे कि मौसम चेंज करने वाला हो, सीजन गर्मी से ठंडा या ठंडा से गर्मी होने वाला हो, तब आप 10 दिन पहले ही, अगर बच्चे को सर्दी खांसी नहीं भी हो, तब भी आप स्वासासारी सिरप अपने बच्चे को एक टाइम दे सकते हैं। ऐसा उस समय जब बच्चे आपके नॉर्मल हो तो 3 टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। अगर बच्चे को आपने एक टाइम भी इसे पिला दिया तो जो मौसम चेंज करेगा तो बच्चे के बॉडी पर कम इफ़ेक्ट होगा, या हो सकता है ना इफ़ेक्ट हो। तो आप मौसम चेंज होने से 10 दिन पहले भी इसको आप शुरू कर सकते हैं। अगर बच्चे को सर्दी खांसी नहीं हो फिर भी आप इसको दे सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके बाद अगर मौसम चेंज होते, अगर नॉर्मल मौसम आ जाता है तो फिर कोई इफ़ेक्ट नहीं करता, फिर आप इसको बंद कर सकते हो। इसे आराम से 1 महीना, 10 दिन, 15 दिन आप बच्चे को पिला सकते हो। स्माइल नमस्ते दोस्तों।